ये क्या कर रहे हो बच्चों? अच्छा अच्छा, मिट्टी के साथ काम कर रहा है। ये लो, इसके साथ डालो, ये मजे का है। मिट्टी उठा लाए। ये क्या चीज है? बुलडोजर है। अच्छा, आपके पास तो बहुत सारी हैं। ये ड्राइवर है? हाँ। अच्छा, करने वाला। सारी चीजों को चलाता है। अच्छा, ये मिट्टी को सीधा करता है। हाँ। और ये देखो, ये पतीता नहीं, इसके अंदर नहीं डालते, ये तो मिट्टी उठाने वाला है। मिट्टी उठाने वाला। हाँ। मिट्टी उठाने वाला है बाबा। हम्म। यहाँ से मिट्टी उठा के और यहाँ पे फेंकते हैं ऐसे। ओ क्लिनिक्स में मिट्टी भरने आ गई। पीछे मिट्टी भर दे। इस नई वाली कार के पीछे मिट्टी भर दे। अभी ये काम कर लिए टाटा। अच्छा, काम कर दीदी।